ये गाड़ी में डीपीएफ की लाइट आ रही है और स्टार्टर सेल्फ नहीं ले रहा है। इसमें प्रॉब्लम है, जो इसमें सिग्नल लाइन है, जो कमांड वाला वायर है, उसमें 12 वाट सप्लाई आ रही है जो नहीं आना चाहिए। एक में देखो लाइट बल्ब चालू है, ये बॉडी शॉर्ट हो गया ना, 12 वाट सप्लाई शॉर्ट होकर 12 वाट सप्लाई दे रही है। इससे क्या डायरेक्ट सेल्फ काम नहीं करेगा, आपका क्लच दबा के सेल्फ नहीं लगेगा, और इसमें जब तक क्लच दबाओगे नहीं रिले काम नहीं करेगा। तो इसमें वाइट और ब्लू जो धारी वाला वायर है, ये कमांड लाइन है, सिग्नल लाइन जिसको बोलते हैं। क्लच दबाओगे तो एसीएम को सिग्नल ये देता है कि भाई सप्लाई क्लच दबा हुआ है। और ये फॉल्ट है, यहाँ से शॉर्ट हो गया, बॉडी शॉर्ट हो गया, जल गया पूरा। तो इसमें कैसा ना 12 वाट पूरा सप्लाई इधर से ही जा रही है, तो गाड़ी में सेल्फ नहीं ले रहा है और डीपीएफ की लाइट आ रही है। अगर क्लच का कमांड नहीं जाएगा तो भी गाड़ी में सूट मास बढ़ाएगा, गाड़ी ऑटो रीजनरेशन नहीं होगा। तो फॉल्ट इसमें था। इसे छोटी मोटी वीडियो के चैनल सब्सक्राइब करें।